आओ गाइस, ये देखो। वेरी नाइस। अरे ये तो जीसीबी है। ये क्या कर रहा है? चलो। ये सांप यहाँ पर देखो। ये क्या है? कुछ है यहाँ पर? नहीं नहीं, यहाँ नहीं है। ये देखो। ये क्या है गाइस? चलो इसको निकालते हैं। इसको देखते रहिए तो मज़ा आएगा। क्या निकलता है पता नहीं। चलो देखते हैं। तो देखिए गाइस, यहाँ भी कुछ है। चलो इसको हम जीसीबी की मदद से निकालते हैं। इस समय भी कुछ होगा। तो चलिए पहले हम इसको पहले निकालेंगे, उसके बाद। वाह! ओ नो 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 गाइस, ये देखो। ये क्या? अरे जी तो क्या है गाइस? अरे जी, इसमें मिट्टी इतना है। अरे ये देखो, ये तो ट्रक है। चलो इसको हम चलाते हैं उधर। चलिए चलाएंगे। 1 2 3 गो। 1 2 3 गो। ओ नो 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 नो, ये तो गाइस गिर गया। चलिए इसको इस बार और चलाएंगे तो मज़ा आएगा। चलिए चलाते हैं इसको एक बार और। 1 2 3 गो। वाह, वेरी नाइस गाइस, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। चलो बहुत अच्छा, बहुत सही बहुत सही। चलो इसको हम देखते हैं अभी इसमें क्या है। चलो जीसीबी, चलो इसमें निकालो यहाँ पर क्या है। चलो। वाह गाइस, ये देखो। वाह ट्रक। ओ नो, इसमें मिट्टी इतना सारा है। चलो मिट्टी को साफ करके हम अब देखिए अब इधर चलाएंगे अब। चलो गाइस हमारे साथ बने रहिए, इसी तरह की वीडियो बहुत ही आएंगे मज़ेदार एकदम। वाह 1 2 3 गो। वाह वेरी नाइस। चलो गाइस अब यहाँ देखेंगे यहाँ क्या है। ये देखो। अरे ये देखो यहाँ पर। ये कौन सा गाड़ी है? चलिए इसको हम पहले साफ करेंगे। देखो गाइस। अरे ये देखो, इसमें एक एलिफेंट भी है। बहुत सुंदर है, बहुत बढ़िया है। वेरी नाइस। चलिए इसको हम अब चलाएंगे। चलिए इधर रख के 1 2 3। ओ नो नो नो, 1 2 3 गो। वाह वेरी नाइस। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। अब ये देखिएगा इस यहाँ पर क्या है। यहाँ है एक छोटा सा एरोप्लेन। वाह, जो कि बहुत ही बढ़िया है। चलो इसको हम चलाएंगे। नहीं नहीं, इसको हम उड़ा कर देखेंगे। 1 2 3 गो। वाह, ये तो उड़ता भी है गाइस, इसे देखो। चलिए हम इसको यहाँ पर लैंड करा देते हैं। अब हम देखते हैं और क्या है। ये देखो। ये क्या है? गुलाबी रंग का। अरे ये लग रहा है। ओहो, ये गुलाबी बस, गुलाबी रंग का बस। ओहो, चलिए अब हम इसको चलाएंगे। वाह चलो उधर चलाएंगे इसको। चलिए इसको चलाते हैं। 1 2 3 गो। ओ नो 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 नो, बहुत जोर से लग गया इसको लग रहा है। चलो इसको इस बार अच्छा से चलाएंगे। 1 2 3 गो। ओ नो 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 नो, ये तो गिर गया। चलो इस बार बढ़िया चला। 1 2 3 गो। वाह, वो देखो गाइस, डक। चलो पहले इसको हम देखते हैं। अरे ये देखो कितना सुंदर डक है। चलो इसको हम इस ट्रक में रख देंगे। 1 2 3। वाह, ये देखो 3 इसका चाइल्ड है। ये देखो इसकी मम्मी। चलो बोलो। वाह, ये तो बोलता भी है। चलो इसको भी हम इसमें रख देते हैं। देखो वाह, बहुत बढ़िया। चलो अब इसको हम उधर लेकर जाएंगे। चलो 1 2 3 गो। वाह वेरी नाइस गाइस, ये देखो कितना बढ़िया है ना। चलो ये देखो ये कौन सा गाड़ी है। चलिए इससे खींच कर निकालेंगे, जो गाड़ी निकलेगा उसको। चलो देखते हैं यहाँ पर कौन सा गाड़ी है। तो ये देखो गाइस। अरे ये देखो ये कौन सा गाड़ी है। चलो हम इसको इससे बाहर निकालेंगे खींच कर। चलो इसमें इसको हम लगाएंगे। चलो अब इसको हम बाहर निकालेंगे। 1 2 3 गो। अरे आ जाओ। अरे बाप रे, बहुत भारी गाड़ी है। चलो ये तो खुल गया ये खुद। चलो इसको पहले लगाएंगे। चलो इसको हम लगा दिए। अब चलिए इसको हम बाहर निकालते हैं। 1 2 3 गो। ये देखो बाप, वेरी नाइस। वाह, ये देखो गाइस इतना बढ़िया गाड़ी। चलो इसको हम इधर साइड में रख देते हैं। वीडियो अच्छा लगे वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। ये देखो आप यहाँ पर देखते हैं। वाह, ये देखो गाइस आर्मी ट्रक। ये देखो आर्मी ट्रक है। चलिए इसको हम बाहर निकालेंगे। वाह, और ये देखो कितना गंदा है। चलो इसको हम उधर ले जाकर साफ करते हैं। चलो यहाँ पर साफ करेंगे इसको। वाह गाइस वेरी नाइस, ये देखो इतना सुंदर आर्मी ट्रक। चलो। अरे ये देखो इतना, ये कितना गंदा लग रहा है। इसको हम बराबर करना पड़ेगा हमें। चलो इसको बराबर करते हैं इसकी मदद से, जीसीबी से। वाह ये देखो। और 1 2 3 गो। ये देखो गाइस। वाह वेरी नाइस। ओ नो, यहाँ पर कोई गाड़ी और है। चलो इसको हम निकालते हैं बाहर। ये देखो स्कॉर्पियो। वाह, इसको हम साफ़ करेंगे पहले। चलो साफ़ कर लिए हम। चलो अब इसको हम यहाँ पर लगा देते हैं लाइन में इसको।
ये देखो, वाह ये तो बहुत बड़ा गाड़ी है। चलो इसको पहले देखते हैं। अरे इसमें क्या है? इसमें है लायन और डियर। वाह ये देखो, इस पर क्या लिखा हुआ है? अरे इसमें तो पक्षी भी है। अरे जंगल सफारी। वाह जंगल सफारी ट्रक है ये, यानी कि जंगल वाला ट्रक। वाह चलिए इसको हम यहाँ पर चलाते हैं। देखो गाइस कितना बढ़िया से चल रहा है ये। वाह देखो उधर हम लगा दिए। चलो अब इसको लेकर जाते हैं इसी रास्ता पर। वाह ये देखो गाइस, 1 2 3 गो। अरे यहाँ पर ये नहीं चढ़ पा रहा है। चलो इसको बराबर करते हैं, पहले इसको बैक करेंगे। चलो इसको जेसीबी तुम बराबर इसको कर दो। चलो इसको जाने में बने गाड़ी सबको। चलो इसको बराबर पहले करते हैं और सभी गाड़ी को वहाँ पर लाइन में लगा देते हैं। चलो वाह चलो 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 चलो। वाह वेरी नाइस। ये देखो ये चल दिया गाड़ी हमारा और यहाँ पहुँच गया। वाह ये देखो, अरे यहाँ पर कौन सा गाड़ी है? ये है पुलिस कार। चलिए हम पुलिस कार को भी लेकर जाएंगे यहाँ पर। देखो गाइस, वाह वेरी नाइस। ये देखो, अरे एक और गाड़ी रह गया, ये है स्कॉर्पियो। पहले इसको साफ करेंगे बढ़िया से। चलिए अब हम इसको लेकर जाते हैं। चलो तुम भी इधर से जाओ, इधर इस रास्ता से। वाह ये देखो, चलो तुम उधर जाओ। ओ नो नो नो, वाह वेरी नाइस। अरे अब कौन सा गाड़ी रह गया? अरे ये देखो यहाँ पर कौन सा थार है? ये तो थार गाड़ी। चलो थार गाड़ी को हम इधर लेकर आते हैं। चलो तुम साइड हो जाओ जिस भी, इसको जाने दो। ये बहुत बढ़िया से जा सकता है इस पर से। वाह ये देखो इस पर चढ़ गया, इधर भी चढ़ गया। वाह ये देखो ये तो बहुत ही बढ़िया है। अरे तो रुक ही नहीं रहा है। चलो इसको यहाँ पर लगाते हैं। 1 2 3 गो। वाह ये देखो इस पर चढ़ गया। चलो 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 चलो। वाह ये प्लेन को धक्का मारते हुए यहाँ पर आ गया हमारा गाड़ी और ये इस पर चढ़ गया। वेरी नाइस। वाह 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 वाह। ये देखो अब हमारे पास कौन सा गाड़ी है? अब है ये। चलो इसको हम लेकर जाते हैं। 1 2 3 गो। चलो टू डू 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 डू। वाह उन्होंने ये तो गिर गया पीछे। चलिए अब हम इसको लेकर जाएंगे। 1 2 3 गो। ये तो सबसे बढ़िया खतरनाक गाड़ी है। चलो इसको बराबर करते हुए जाता है ये। नहीं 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 नहीं, इसको पहले ऐसे कर देंगे, उसके बाद इसको वहाँ पर लगाएंगे उस जगह। यस चलिए आ जाओ, तुम्हें हम उधर लेकर जाएंगे। चलो इसमें मिट्टी भर देते हैं और अच्छा लगेगा। चलो मिट्टी इसमें लोड कर दिए। अब तुम बढ़िया से इसको बराबर करेंगे ताकि ये गिर ना जाए और उसके बाद हम इसको पकड़ेंगे। अब चलो अब तुम अब जाओ। 1 2 3 गो। ओ नो नो नो, ये तो नहीं जा रहा है। चलो अरे ये बहुत वजन हो गया इसमें, वजन। इसको पहले नीचे गिराएंगे। चलो इसे खाली गाड़ी को लेकर जाते हैं। 1 2 3 गो। वाह वाह वाह। ये देखो ये चक्का जाम है लग रहा है इसका। जाम का है भाई? तुम ठीक हो जाओ। ये देखो ठीक हो गया। चलो लग रहा है आप चलेगा। आप चलोगे ना? यस ये देखो चल रहा है एकदम फ्री, एकदम गजब। चलो वाह गाइस, ये देखो वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो आज के लिए इतना, आपसे मिलते हैं फिर अगली वीडियो में। टाटा बाय बाय।